Today's topic is solution of higher order homogeneous differential equation. The higher order differential equation are also extensively applied in solution of physical problem. It is not easy in general to solve a higher order differential equation, but a particular type of differential equations known as linear differential equations are easier to deal with. So quite a few differential equations that appear in physical problems are linear. So therefore, in this lecture, the only linear differential equations are discussed, which do the engineers and scientists need a degree level. But we have already done the topic of linear differential equations and few examples have been solved. So we go directly to the method how to solve the higher order differential equation. So here I will show you some basic things that you must be familiar with. First is operator. The part d upon dx is an operator. We call it differential operator. When we have a function y and we apply it on that, that becomes dy upon dx. What is y? Y is a function of x. Y is equal to fx. So when we take the second derivative, so this operator becomes like this, d square y upon dx square. And then when we take the third derivative, this becomes d cube by dx cube, and nth derivative dn upon dxn. So in symbolic form, we have d upon dx as d. क्योंकि ये काफी लॉन्ग होता है और बार बार लिखना पड़ता है, इसमें मिस्टेक भी हो सकती है, तो इसको शॉर्ट में कैपिटल डी से डिनोट कराते हैं. सेकंड डेरिवेटिव डी स्क्वायर, थर्ड डेरिवेटिव डी क्यूब एंड nth डेरिवेटिव कैपिटल डी एन. तो इसमें जब इसकी इक्वेशन बनेगी तो उसको आप इस तरह से देख सकते हैं, डी एन वाई अपॉन डी एन. ए नॉट कोई भी कोएफिशिएंट है, ए वन कोई भी कोएफिशिएंट है, देन this is subtracted dn minus 1 y upon dxn minus 1 and so on. So this one is denoted by dn y, one less degree dn minus 1 y. Aur sab mein y hota hai. When y is in all, this y has been taken common. So you will see it in this type of a function of d and y. Aur sometimes hum kya karte hai, is y ko right pe laake divide karte hai zero se, to wo gayab ho jata hai. अच्छा, इसका जो सॉल्यूशन आएगा, रिजल्ट आएगा, दैट इज गिवन इन जनरल. जो सॉल्यूशन है इन द फॉर्म ऑफ ए कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, हियर यू कैन सी इट्स सॉल्यूशन इज गिवन एज वाई सी प्लस वाई पी, विच इज द जनरल सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन. सो वाई इज इक्वल टू वाई सी प्लस वाई पी. Yc is called the complementary function CF, and Yp is called the particular integral. Adding both of them, we have y is equal to yc plus yp. अब इसके सॉल्यूशन में ये होता है कि जो d में इक्वेशन बनती है, इसको हम करते हैं फैक्टराइज. अब जब एक क्वाड्रेटिक या क्यूबिक इक्वेशंस होती हैं, जब वो फैक्टराइज होती हैं, तो उसमें तीन केस अराइज होते हैं, थ्री केसेस अराइज अकॉर्डिंग टू द रूट्स. फैक्टराइजेशन में हमें रूट्स मिलते हैं और उनकी तीन केसेस हैं. वन इज दैट रूट्स आर रियल एंड डिस्टिंक्ट, रूट्स आर रियल एंड रिपीटेड, एंड थर्ड वन द रूट्स आर कॉम्प्लेक्स. सो द फर्स्ट केस, when roots are real and distinct, the solution will be like this, y equal to c1 e power m1x plus c2 e power m2x plus cn e power mnx. So y will be same, c1 c2 ye constants hai, agar ye hame given hai to hum ye value rakhte hain, otherwise hum c1 c2 hi rakhenge, y bhi same rakhenge. The only thing of replacement here is m1, m2, m3, m4, so on. And what are these?
m1, m2, mn आर द डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। जब हम फैक्टराइज के बाद रूट्स फाइंड करेंगे m1, m2, m3, तो उनकी रिप्लेसमेंट यहाँ पे होगी। ये एक जनरल सॉल्यूशन है जो आपको याद रखना है, और इसमें m1, m2, m3 आंसर जो हमारा आएगा वो हम m1, m2, m3, m4 वो रिप्लेस करेंगे। x विल बी सेम, e विल बी सेम, c1, c2 एंड सो ऑन, c3 विल बी सेम, y विल बी सेम। लाइक हेयर यू कैन सी, ये क्वेश्चन कुछ इस तरह से गिवन होगा, डी क्यूब माइनस 4d² प्लस टी प्लस 6। y को हम राइट पे लाएंगे, 0 से डिवाइड करेंगे, इसको हम फैक्टराइज करेंगे, हमें d की कुछ वैल्यूज मिलेंगी, वो होंगी m1, m2, m3 जो कि यहाँ पे रख दी जाएंगी। अब इसका सॉल्यूशन हम बाद में करेंगे, लेकिन इससे उसकी प्लेसमेंट कैसे की है वो मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा एक ये क्वेश्चन है, और क्वेश्चन टू में आप देखें y-0, y"-0 इज गिवन एज 0 एंड 2। ये हमारा प्रॉब्लम है जिसमें c1, c2, c3 की वैल्यू हमें मिल जाएंगी, वो भी हम यहाँ रिप्लेस करेंगे। अदरवाइज c1, c2, c3 की वैल्यू गिवन नहीं है तो वो इस टाइप का प्रॉब्लम है। सो जिसमें c1, c2 की वैल्यू मिलती है तो वो इनिशियल एंड बाउंड्री वैल्यू प्रॉब्लम्स होते हैं। अब ये इसने इसको फैक्टराइज किया और इसने d की क्या वैल्यूज निकाली है, -1, 2 एंड 3। सो m1 इज -1, m2 इज 2, m3 इज 3। सो यू विल प्लेस इट हियर, y इक्वल टू c1 e रेज्ड -1x प्लस c2 e रेज्ड 2x प्लस c3 e रेज्ड 3x। सो दिस वाज द फर्स्ट केस व्हेन रूट्स आर रियल एंड डिस्टिंक्ट। जो सेकंड क्वेश्चन था उसमें इसने जब फाइंड आउट किया है सॉल्यूशन जनरल, तो ये देखें वो सॉल्यूशन कुछ इस तरह से है, c1 ex 4 c2 e raise 2x एंड 9 c3 e raise 3x। इसने वो वैल्यूज पुट अप करके C3 की वैल्यू 1, C2 की -2 और C1 की वैल्यू 1 रखी है, तो वैल्यू इसने C1 की 1, C2 की -2 और C3 की वैल्यू 1 यहाँ पे रखी है। तो दिस इज हाउ वी मेक इट सॉल्यूशन। ओके, व्हेन देयर इज द सेकंड केस व्हेन रूट्स आर रियल एंड रिपीटेड, व्हाट विल हैपन देन। रिपीटेड रूट्स जब हों, जैसे कोई रूट का आंसर 2 या 3 दफा आ रहा है, जैसे 1 1 1 या 2 2 2 रिपीट हो रहा है, उस केस में जब सेम देखें, जब m1 एक आंसर 1 है दूसरा भी 1 है, यानी m1 एक दफा आएगा जो m2 की जगह वो भी वही m1 आएगा, तो आप क्या करेंगे, ये देखें e raised m1x कॉमन है, तो e raised m1x को आप कॉमन ले लें तो अंदर बचेगा c1 प्लस c2। दिस इज व्हाट इज डन इन रिपीटेड रूट्स। अब इसके एग्जाम्पल में हम देखते हैं, अगर तीनों रूट सेम आ रहे हैं m1, m2 वो भी वही सेम आ रहा है, m3 वो भी सेम आ रहा है, तो उसमें भी वो कॉमन ले लिया जाता है। तो अब यहाँ पे एक हम ये जनरल फॉर्मुलेशन में इन्होंने इसको प्रूव किया है, अदरवाइज हम एक क्वेश्चन यहाँ देखते हैं और उसका सॉल्यूशन देखते हैं कि किस तरह से है। ओके, अब ये जो दो एग्जांपल हैं, इनमें रूट्स जो हैं वो रिपीटेड होंगे। देखें यहाँ पे जो इसने इसके रिजल्ट्स m1 या m2 के निकाले हैं वो ये देखें, d इक्वल टू -3 और d इक्वल टू -3, दो रूट सेम आ रहे हैं -3 -3। तो इस टाइप के सॉल्यूशन में ये होता है कि c1 e रेज m1x, तो एक -3 आ गया, जब दोबारा दूसरी दफा -3 आ रहा है तो यू मस्ट रिमेम्बर कि उसके बाद आपको एक x लगाना है, इन c1 x^0, इन c2 x^1 और e raised -3x is common, otherwise e raised -3x यहाँ भी आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है। अगर ये थर्ड टाइम आ जाता तो हम फिर क्या लिखते, प्लस c3x², फोर्थ टाइम भी रूट सेम होता -3, फिर हम क्या लिखते प्लस c4x³
और ये बाहर कॉमन होता है, सो ऑन। तो एक्स का पावर भी उसमें साथ साथ हर कांस्टेंट के साथ आ जाता है जब रूट्स रिपीटेड होते हैं। यहाँ पे इन्होंने कांस्टेंट सी वन सी टू की वैल्यूज भी फाइंड आउट किए हैं कि सी वन टू आ रहा है, सी थ्री सी टू इज थ्री, सो दे हैव रिटन इट इन प्लेस ऑफ सी वन टू और सी टू की जगह थ्री, और एक्स उसके साथ है, इरेज माइनस थ्री एक्स कॉमन। तो दिस इज इन द कंडीशन ऑफ रिपीटेड रूट्स। जब कॉम्प्लेक्स रूट आते हैं तो आपको डी मैवर्स थ्योरम याद होगा, r cos theta plus iota sin theta, so e raised iota theta is equal to cos theta plus iota sin theta. So here for a plus iota b you get two values, so here you can see a कहाँ है, e के पावर में है, और b कहाँ है, वो sin और cos के साथ है। a b को इन्होंने ऐसे ब्रेक किया, दरमियान में वही मेथड है c1 plus c2x plus c3x square and c4x cube and so on. So let's see what type of solution there we have. ये तीन ऐसी क्वेश्चन हैं जिनके आंसर्स कॉम्प्लेक्स रूट्स में आ रहे हैं। अब देखें इन्होंने सॉल्यूशन कैसे लिखा है। आंसर आ रहा है माइनस वन अपॉन थ्री प्लस माइनस रेडिकल 11 बाय 15 आयोटा, सो दिस इज द इमेजिनरी पार्ट एंड दिस इज रियल पार्ट, ए प्लस बी आयोटा। तो ए माइनस वन अपॉन थ्री वो यहाँ पे आ गया है ई के पावर में, माइनस वन अपॉन थ्री, और बी साइन और कॉस के साथ आता है, तो जो बी है आयोटा का इमेजिन पार्ट वो साइन और कॉस के साथ आ गया। बाकी वही वैल्यू है सी वन साइन प्लस सी टू और कॉस। सो दिस इज हाउ वी राइट द कॉम्प्लेक्स रूट्स। अगर समटाइम्स रूट्स मिक्स आ जाते हैं, ये देखें वन वन रिपीटेड रूट है और ये कॉम्प्लेक्स रूट है क्योंकि इसमें चार आंसर आ रहे हैं, तो जो रिपीटेड है उसको रिपीटेड के मेथड से लिखें, सी वन प्लस सी टू एक्स ई रेज एक्स, और जो आपका कॉम्प्लेक्स है उसको कॉम्प्लेक्स के मेथड से लिखें, ए इज माइनस टू एंड बी इज प्लस माइनस वन, सो ए इज माइनस टू ई रेज माइनस टू एक्स, एंड सी वन सी टू ऑलरेडी आ गया, तीसरे कॉन्स्टेंट कम सी थ्री साइन वन एक्स प्लस सी फोर कॉस वन एक्स। अनदर एग्जाम्पल माइनस थ्री, तो ए माइनस थ्री है और टू आयोटा बी क्या है टू, प्लस माइनस है तो एक साइन के साथ आता है एक कॉस के साथ आता है, हियर यू कैन सी द आंसर ई रेज माइनस थ्री, हियर इट इज ई रेज माइनस थ्री एक्स, और सी वन साइन टू एक्स प्लस सी टू कॉस टू एक्स। इन्होंने यहाँ सी वन और सी टू की वैल्यू भी कोई इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम में फाइंड किए हैं, तो फिर हम फोर साइन टू एक्स थ्री कॉस टू एक्स इनकी वैल्यूज भी हम रख देते हैं। तो दिस इज हाउ द higher order differential equations are solved. So in next video we shall do some example of all these three cases: real and distinct roots, repeated roots and complex roots.